इतना सारा बोतल है और मुझे इसको तोड़ना है। मेरे पास 10 गोला है, तो इनमें कौन सा गोला गिरा पाएगा? चलो देख। मुझे लगता है यही वो गोला है जो सारा बोतल गिरा देगा, लेकिन उससे देखने से पहले तो मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और मेरे बेटे ज्यादा कमेंट में सरस